कौन सी वाली, वो कबाड़ी वाली? हाँ वो सुरेश कबाड़ी वाली। अरे भैया आपने तो खबर पढ़ रखी है? हाँ और तो पढ़ ली, लेकिन समझ में नहीं आई खबर क्या। आप लोगों को पता है इसकी? अरे भैया भैया हाँ आपको पता होगा घंटे वाला और है ना, वहाँ पे एक आदमी अखबार में पढ़ रहा है तो मैंने किसी पढ़ते हुए आदमी, अखबार पढ़ते हुए आदमी को देखा नहीं है क्या? कबाड़ी ने बरसों से चले आ रहे झगड़कटी जमीन केस को लगभग जीत लिया है और कोर्ट की रूलिंग सुरेश कबाड़ी के फेवर में है। इसका मतलब क्या है डॉक्टर साहब? हम लोगों की कॉलोनी भी तो झगड़कटी इलाके में आती है। ये समझ में नहीं आ रहा है कि क्या चल रहा है। ये जमीन घोटाला कब हुआ, पता ही नहीं चला। अरे प्रेम भाई आप तो जानते ही हैं आजकल गड़े मुर्दे उखाड़े जा रहे हैं। लेकिन ये गड़ा मुर्दा कहीं हम लोगों को परेशानी में तो नहीं डाल देगा? अबे तुझे अपनी ईंट पत्थर की प्रॉपर्टी की पड़ी है या हमें भाभी जी जैसी कीमती प्रॉपर्टी की चिंता है? भैया अक्षित भैया भैया मेरे तो घर के साथ साथ तीन भी इसी प्रॉपर्टी में आती है। तिवारी, सबको अपनी प्रॉपर्टी की पड़ी है और हमें अपनी संगमरमर की ईंट से बनी एक क्लोज कर रही आप लोग मॉडर्न कॉलोनी में रहते हैं? हाँ लेकिन आपका ज़ात शरीफ? अरे हमारे बारे में जानकर क्या करेंगे, हमारे बॉस के बारे में जान लीजिए। दुनिया उन्हें सुरेश कबाड़ी के नाम से जानती है। शिव थोड़ा पीछे आ जा, बस खड़ी कंटिन्यू रोलिंग एक्शन। आप इसके क्या चाहते क्या है? कुछ ज्यादा नहीं, बस आप लोगों की नींदें हराम करना चाहते हैं। क्या क्या मतलब? मतलब कि आप सब लोग जिन जमीनों पे रह रहे हैं वो सारी की सारी जमीन हमारे बॉस की है, सुरेश कबाड़ी साहब की। और आज का अखबार तो आपने पढ़ा ही होगा, फ्रंट पेज न्यूज है। ये गाड़ी रुकी, देखते रहिए। ये कोई बिल्डर उतरा वहां से दरवाजा खोल के, या आपके सामने चलते हुए आ रहा है? नमस्कार बंधु, मेरी आपसे रिक्वेस्ट है, ये मेरी जमीन पे जो आप लोगों ने आशियाने बांधे हैं इनको उठा के कहीं और ले जाइए। आप लोगों का नया मकान बनवाने का खर्चा बच जाएगा। क्योंकि ये आशियाने अगर यहीं खड़े रहेंगे तो जमीन दोस्त हो जाएंगे, क्योंकि मैं इन पे बुलडोजर चलवा दूंगा।